हेलो गाइस, वेलकम टू दिस व्लॉग। हम आज आए हैं वाजे वाटरफॉल। पनवेल के बाहर एक छोटी सी जगह है और मैं थोड़ा सा लेट हो चुका हूँ। मेरे दोस्त मेरा वेट कर रहे हैं, सो लेट्स गो। खुले आसमां में ख्वाबों के परिंदे उड़े, दिल के जहां में ख्वाबों के परिंदे। ओहो क्या पता जाएंगे कहाँ, खुले हैं जो पर कहीं ये नजर, लगता है अब है जागे हम। फिक्रें जो थी पीछे रह गई, निकले उनसे आगे हम। हवा में बह रही है जिंदगी, ये हमसे कह रही है जिंदगी। ओहो अब तो जो भी हो सो। यार एकदम चुपचाप चलो बस। व्हाट अ स्टोरी। कैसा बना, गंदा ही बनाने का दिखा। Lose control. Lose control. One more time. Lose control. Lose control. आ जाओ।